ऐसे पक्षी जिनके अंडे आकार में काफी बड़े होते हैं। नंबर 1 ऑस्ट्रिच एग। ऑस्ट्रिच दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसके अंडे का आकार सबसे बड़ा होता है। बड़ा होने के साथ साथ इनका अंडा काफी मजबूत होता है जिसे आप बिना हथौड़े के नहीं तोड़ सकते और इनके अंडे में 235 ग्राम प्रोटीन पाया जाता है। नंबर 2 ईमू एग। ईमू दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है, साथ ही इनके अंडे का आकार भी काफी बड़ा होता है। हालांकि इनका अंडा ऑस्ट्रिच के अंडे के मुकाबले थोड़ा छोटा होता है, पर सबसे खास बात यह है कि इनके अंडे का कलर डीप ग्रीन होता है। नंबर 3 कैसोबरी एग। कैसोबरी दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी है जो कि कई बार इंसानों पर हमला भी कर देता है और ये पक्षी आकार में भी बड़ा होता है, इसीलिए ये अंडा भी बड़ा ही देता है। कैसोबरी का अंडा देखने में ईमू के अंडे से काफी मिलता जुलता लगता है। वैसे आपने अंडे से बनी कौन कौन सी डिश खाई है, कमेंट करके जरूर बताना।